450 स्क्वायर फीट घर बनाने में कितना खर्च आएगा, ए टू जेड जानकारी। सीमेंट लगेगी 210 बैग 84,000 की। स्टील लगेगा 1 लाख का। ब्रिक्स लगेगी 81 से 82,000 की। सैंड लगेगी 92,000 की। एग्रीगेट लगेगा 40,000 का। टाइल्स ग्रेनाइट का खर्चा आएगा 50,000 रुपये। पेंट पुट्टी का खर्चा आएगा 35,000 रुपये। डोर विंडो लाइट का खर्चा आएगा 65 से 70,000 रुपये। प्लम्बिंग आइटम खर्चा आएगा 30 से 35,000 रुपये। दोस्तों लेबर की कॉस्ट रहेगी 330 रुपये स्क्वायर फीट। लगभग 1.5 लाख की लेबर कॉस्ट हो जाएगी। टोटल कॉस्ट 6,82,000 से लेके 7 लाख में आपका अच्छा घर बनकर तैयार हो जाएगा।